आज मैं आपको इंडिया में चलने वाली 3 ऐसी ट्रैक्टर्स के बारे में बताऊंगा जिसको हमारे फेवरेट यूट्यूबर सबसे ज्यादा खरीदते हैं। और लास्ट वाला ट्रैक्टर आपको हर यूट्यूबर के पास देखने को मिल जाएगा, तो उसे बिल्कुल भी मिस मत करना। तो भाई नंबर 3 पर आती है जॉन डियर 5310। गाइस ये एक ऐसा ट्रैक्टर है जो कि काफी ज्यादा पावरफुल है और इसके लुक्स भी काफी ज्यादा तगड़े हैं, इसीलिए हमारे यूट्यूबर्स को ये ट्रैक्टर काफी ज्यादा पसंद है। और भाई नंबर 2 पर आती है जॉन डियर 5050D। और भाई इस ट्रैक्टर को खास करके हमारे यूट्यूबर बस टोचन करने के लिए खरीदते हैं, क्योंकि इस ट्रैक्टर का टोचन में कोई भी और ट्रैक्टर मुकाबला नहीं कर सकता है। नाउ नंबर 1 वाले को जानने से पहले अगर आप भी बजरंगबली के सच्चे भक्त हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो जरूर करना, और कमेंट में एक कट्टर हिंदू की तरह दिल से 3 बार जय श्री राम जरूर लिख देना मेरे भाइयों। अब गाइस फाइनली नंबर 1 पर आती है स्वराज 855। और ये एक ऐसा ट्रैक्टर है कि इसे जो भी यूट्यूबर खरीदता है उसकी जान चली जाती है, क्योंकि स्वराज 855 में काफी ज्यादा एक्सीडेंट्स होते हैं, लेकिन फिर भी हमारे यूट्यूबर्स को स्वराज 855 सबसे ज्यादा पसंद है।